आप अमेर के राजा हैं और एक बुजुर्ग भी, इसलिए हम आपसे तमीज से बात कर रहे हैं। बिना आपसे सवाल करने की कोई गुस्ताखी नहीं करता। हम आपके ससुर भी हैं। इस वक्त सिर्फ आप एक मुल्जिम के वालिद हैं, वो वालिद जिसके बच्चों के हाथ हमारी औलाद के खून से रंगे। और सही कहा आपने राजा साहब, जब तक कोई सबूत ना हो सजा देना ठीक नहीं। हमने इसीलिए आपके बच्चों को नजरबंद किया है, वरना अब तक हम सबके कत्ल कर चुके होते।